दोस्तों, एक छोटे से गांव में इलेक्शन चल रहे होते हैं। तभी एक रिच मैन बंदा आता है और सभी लोगों को एक बहुत ही कठिन सा चैलेंज कर देता है, जिसमें इनको इन चलती हुई टोकरी में 3 फुटबॉल को गिराना होता है। जो भी ऐसा कर देगा उसे इनाम में एक ब्रांड न्यू बाइक दी जाएगी। इतना सुनते ही गांव के सभी लोग इकट्ठा हो जाते हैं और सभी लाइन में आके नंबर बाई नंबर से गेम जीतने का ट्राई करते हैं, लेकिन कोई भी बंदा इन तीनों फुटबॉलों को डाल नहीं पा रहा था। तभी एक गरीब लड़का आता है और कहता है, मैं तो वोट डालने घर से पैदल आया हूँ, लेकिन गेम जीत के इस गाड़ी से घर जाऊंगा। लेकिन दोस्तों, आपको क्या लगता है ये गरीब लड़का इस गेम को जीत पाएगा? लेकिन वो देखने से पहले अगर आप इस लड़के को जिताना चाहते हो तो इस वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दो। और दोस्तों, ये क्या, ये लड़का तो गेम को हार जाता है।